तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम खेलने आ रहे हैं भाई इंडियन बाइक 3D गेम। तो भाई जिस किसी ने भी कल की वीडियो नहीं देखी वो जल्दी से जाकर देख लेना भाई। उसमें हमारे पीछे भाई वो लग गया था गोडजिला। तो भाई आज की इस वीडियो में हम अपना बालू वो कपड़े उपड़े बढ़िया से पहन के जाएंगे भाई, पहनने जाएंगे एंड कार का कलर चेंज करवाना था भाई बिना किसी देरी के भाई चलते हैं। चलने के बाद मिलते हैं भाई आपसे। इतना भाई अभी निकलते हैं। तो भाई जैसे कि मैं बाहर आया था ना एकदम से भाई, तो मुझे भाई कार रेस वो चलती हुई दिखी भाई। यहाँ पे तो कार्स की रेस हो रही है भाई अपने घर के बाहर। तो भाई हम भी पार्टी सपेट कर ली हमने भी। तो भाई ये प्राइस पर जो गाड़ी मिलेगी साइड में देख ली होगी आपने। जल्दी से ना ओवरटेक करते हैं भाई। अरे हट जा भाई फर्स्ट नंबर पर आना। हाँ अरे हट जा। तो भाई खतरनाक वाली बुगाटी मिलेगी भाई, मैंने देख ली थी भाई। अरे भाई हट जा भाई, हट जा। अरे हट जा सामने से भाई सामने से हट थोड़ा ही ना रही है। तो भाई जल्दी से भगानी पड़ेगी अपनी गाड़ी फुल स्पीड में भाई, 180 की स्पीड में। टॉप स्पीड इसकी 180 है भाई। और भाई रैंप भाई जल्दी से मोड़ लेते हैं अपनी गाड़ी। तो हमारी इतनी ऊंची उछली नहीं थी जितनी ऊंची इनकी उछली थी भाई कार्स। भाई सेकंड पोजीशन पर चल रहा हूँ मैं भाई, उछालने का नहीं हूँ मैं गाड़ी भाई। खतरा देखो भाई फर्स्ट पर आ गया भाई। अरे भाई मुड़ जा। अरे भाई यार एक लड़की मर गई यार। उछालने में गाड़ी को कोई फायदा नहीं है। सामने भाई एक और है वो उछलने का रैंप। भाई 280 चलती है तो भाई। हाँ कल की वीडियो में भाई 280 चली थी। फुल ड्रिफ्ट लेती है अपनी, क्या नाम फर्स्ट पोजीशन है भाई अपनी, देख सकते हो यहाँ पे। भाई पोच वाले फाइनल पे आ गए भाई। फर्स्ट पोजीशन पे भाई अपने को बुगाटी मिलेगी भाई, जहाँ तक कि मैंने देखा था रेसिंग वाली। भाई फर्स्ट आए हैं भाई, पोजीशन अपनी देख ही सकते हो आप। फर्स्ट आ गए भाई फर्स्ट पोजीशन पे। अरे भाई अभी रुक जाओ, इनाम ले लेंगे भाई अपना फर्स्ट पोजीशन पर जो मिल रहा था भाई। अभी दिखाते हैं हम भाई। आपको तो पता ही होगा भाई रेस में हम फर्स्ट आए हैं भाई यार। अपनी गाड़ी यार अपने को दे ही नहीं भाई। उन्होंने बोला आप चले गए थे भाई आप ऐसा नहीं है, डिफेंडर से फर्स्ट नहीं आ सकते आप भाई। उन्होंने ये सब बोला भाई, आप चले गए थे। ये कह रहे थे गेम छोड़ के भाई, मतलब कि गेम में सब कर गए थे। तो भाई यार अपनी गाड़ी चली गई यार सिट यार। बुगाटी मिलती यार बुगाटी। अरे यार सुसाइड कर ले इसके चक्कर में भाई फ्रैंकलिन। अरे यार ये तो गलत सीन हो गया है भाई। सिट है भाई यार, अपनी बुगाटी मिल जाए तो सही रहेगा काश भाई। यार भाई फाइनली मिल चुके हैं भाई। ये मैंने मजाक करा था आपसे भाई ये खड़ी अपनी बुगाटी भाई। क्या तो कलर है इसका भाई देख सकते हो आप लोग कितना खतरनाक आ रहा है भाई अपनी बुगाटी भाई। डेंजर कितनी लग रही है भाई यार हमने अपना हुले ठीक करके आते हैं भाई। अपनी ये वाली रेसिंग कार भाई बहुत ही ज़्यादा कम चलानी है अपने को भाई। ड्रिफ्ट ओ भाई ड्रिफ्ट आपने देखी होगी भाई। कहीं सेफ सी जगह ये सब रखते हैं अपनी बुगाटी को, ठोकना बहुत कम है भाई इसको। तो भाई अपनी बुगाटी हमने यहाँ तो खड़ी कर दी, यहाँ जगह सही है ये वाली भाई। यहाँ गैराज नहीं है, एक गैराज होता तो भाई मज़े आ जाते हैं। अब भाई अपनी डिफेंडर पे जहाँ तक कि अपना कलर करवाने चल रहे हैं भाई, और अपना खुद होलिया ठीक कर लेंगे, कपड़े उपड़े पहन लेंगे बढ़िया से। भाई जल्दी चलते हैं, मोड़ते अपनी कार भाई। कार तो मोड़ ली अपनी
जल्दी चलते हैं भाई, पहले नहा लेते हैं। एक काम करते हैं भाई, पहले नहा लेते हैं, फिर जाकर कपड़े चेंज कर लेंगे भाई। इन्हीं कपड़ों को नहा लेते हैं भाई। ये लड्डू क्यों मार दी भाई? भाई स्विमिंग कर रहे हैं थोड़ी सी फास्ट, देखो भाई कितना स्विमिंग। अरे क्या हुआ भाई? आपको आवाज़ नहीं आ रही होगी भाई, कोई बाहर चल रहा रही है। तो भाई बहुत देर नहा रहे हैं हम, अब चलते हैं जल्दी जल्दी से अपनी डिफेंडर में बैठ के भाई। भाई मुंडी आग लग गई थी हमारी, जल्दी से बैठते हैं भाई अपनी डिफेंडर में। अपने घर के आगे किसी का घर था यार, ये देखना चलते हैं। मेरे को भाई ये क्या लग रहा है भाई, पुलिस थाना ना हो बस, फिर अपने जो कांड करते भाई ये कम हो जाएगा भाई। पुलिस ही थाना है भाई ये। जल्दी मोड़ के निकलते भाई ये, फिर कुछ कहेंगे भाई, कंप्लेन लिखवाने आएंगे जब अपनी कुछ चीज़ चोरी हो जाएगी। KTM छपड़ियों की पहली पसंद चल रही है भाई अपने साइड में। तो यहाँ चलते हैं जल्दी से अपना सैलून में। बाल वूल तो कटवाने के नहीं है, बाल ही नहीं है क्योंकि कम है। तो भाई अपनी ड्रेस व्रेस चेंज कर लेंगे, लुक वुक। चलते हैं भाई जल्दी से भाई, अब अपना चेंज करके मिलते हैं लुक एंड ड्रेस और कार का कलर। तो भाई चलते हैं जल्दी से। तो भाई अपने अपना लुक तो चेंज करवा ले भाई। डिफेंडर क्या ही तो बहुत खतरनाक लग रही है भाई, देख सकते हो भाई पर साइड का एक डोर टूट गया इसका, मैंने चलाते हुए यार एक्सीडेंट हो गया था भाई। अपना लुक और देखना भी, आप देख लिया होगा, हल्का सा पूरा दिखाता भाई मैं आपको। ये देखो भाई क्या ही तो लग रहा है भाई अपना फ्रैंकलिन भाई। चश्मा लगा कर, पैंट पहन कर एंड हुडी पहन कर भाई चलते हैं अपने घर में। अब अपनी कार चोरी नहीं हो जाए भाई। लॉक तो लगाया था मैंने अपनी कार में भाई, जल्दी से निकलते हैं अपने घर की तरफ भाई कोई बाइक के शोरूम में जाकर देखेंगे भाई, कोई बाइक लेके भाई। लैम्बोर्गिनी येलो कलर में बहुत बेकार लग रही है भाई। ये किस चीज़ का घर है, किसका घर है भाई ये? भाई यहाँ पे देखते हैं क्या चीज़ है भाई ये। एक घर तो एक नंबर लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा सही घर है। रोक लेते हैं भाई, ये ले भी लेंगे हम बाद में जब पैसा होगा भाई। खैर अभी तो यार देख लेते हैं, हम पे इतना पैसा नहीं है भाई। लग्जरियस घर भाई फुली। पेंटिंग देख ही सकते हो आप। जल्दी से चलते भाई, ऊपर का फ्लोर भी चेक कर लेते भाई। ये तो खाली है अभी भाई। ये अपना कंप्यूटर हो जाएगा भाई, कितना सही रहेगा जहाँ पर। अरे कंप्यूटर तो हो रहा नहीं भाई। ये अपना भाई बेड कितना सही रहेगा। चलते हैं भाई अभी सीधा ऊपर से। आ रही एक चीज़ होती है यहाँ से सीधा कूदने का होता है भाई, स्विमिंग पूल में डाइव मार के कूद जाता है। जल्दी से चलते हैं अपना नीचे। अरे ले भाई, लो भाई साहब क्या ही तो गिरा भाई फ्रैंकलिन। अपना चोट लग चुकी है भाई फ्रैंकलिन के भाई। जल्दी चलते हैं आप अपनी डिफेंडर में बैठ के भाई अपने घर। भाई रास्ता भटक गया क्या मेरे को ऐसा लग रहा है जैसे मैं रास्ता भटक गया हो भाई। व्हील वूल भी चेंज करवाएंगे भाई कार के बिल्कुल। अभी तो नहीं भाई, नेक्स्ट पार्ट में व्हील भी चेंज करवाएंगे इसके। खैर अभी रेस से थोड़ा सा पैसा मिल गया था भाई हमको, और थोड़ा सा वो मिल गया था, एक कार मिल गई थी और थोड़ा सा पैसा भाई। निकलते हैं भाई, खुल जा गेट भाई, ऑटोमेटिक गेट है बढ़िया। निकलते हैं भाई जल्दी से अपने घर। भाई ये वाली गाड़ी तो भाई बहुत फेमस है यहाँ पर, हर बार यही दिखती है मेरे को भाई चलती हुई ज़्यादा। अपना घर भाई शायद से इस साइड था, या मैं भूल चुका हूँ घर का रास्ता, क्योंकि मैंने नया नया तो करा है भाई। अभी तो मैं खेलना स्टार्ट करा है, न्यू प्लेयर हुआ है मैं। थोड़ा इधर से और देख लेंगे भाई अपनी डिफेंडर भाई स्लिप बोर्ड काटती है भाई। पेट्रोल डलवा ले या नहीं
भाई पेट्रोल तो फुल होगा भाई, पर थोड़ा सा जब भी डलवा लेते हैं भाई। कल भाई बहुत कम चलाई थी भाई। भाई मैं पेट्रोल डलवा लेता हूँ इतना भाई, आपसे बात करता हूँ भाई बाद में। भाई पेट्रोल डलवा लेते हैं भाई, यहाँ पर सिगरेट पीना बना। तो भाई डिफेंडर की हमने टंकी फुल करवा तो ली है भाई, अब चलते हैं जल्दी से अपने घर की तरफ। भाई घर भटक गए हैं हम। भाई वाइट कलर में इतनी अच्छी नहीं लग रही भाई, आप देख ही सकते हो चल रही वाइट कलर में भाई अपनी, नाम डिफेंडर। जल्दी से चलते हैं भाई। भाई रास्ता यार, रास्ता भूल गया मैं। जल्दी से चलना पड़ेगा भाई, जल्दी जल्दी निकलते हैं भाई। ये किसका घर है भाई? भाई अपने ऐसा लग रहा है पर अपना नहीं है भाई। ये सिटी में होगा भाई कोई अमीर आदमी हमसे भी ज़्यादा। भाई इस तरफ था भाई अपना घर शायद से। चलते भाई सामने भाई, इस तरफ ही है शायद। निकालते भाई अपनी कार को फुल स्पीड में। भाई अपना घर मिल चुका, ले भाई अपना घर तो मिल चुका भाई। वो खड़ी अपनी बुगाटी, क्या ही तो खतरनाक लग रही है भाई अपनी बुगाटी। भाई जल्दी यहाँ पर रोकते भाई, एक स्लिप मार के भाई अपनी डिफेंडर भी पार्क कर देते हैं भाई यहाँ पर। भाई यहाँ हो गए अपनी डिफेंडर पार्क भाई, उतरते हैं अपनी डिफेंडर में से। भाई अब देख सकते हो भाई लुक भी अपना एक नंबर है भाई। अपने पास दोनों गाड़ी हो गई, दो दो भाई। एक भाई बुगाटी हो गई भाई, एक डिफेंडर। भाई कार तो अपने को फुल, अरे भाई यार अभी कपड़े बदल के आया था यार, पर कोई बात नहीं भाई। डिफेंडर देख सकते हो भाई, एंड बुगाटी तो भाई लग रही है क्या। भाई एक राइड लेना चलते हैं भाई, इतनी तेज नहीं भगाएगी क्योंकि ठुक सकती है भाई। नहीं कार ली है अभी, मिली है। जल्दी से बैठते हैं भाई। ड्रिफ्ट तो भाई एक नंबर मारती है, देख लेना आप। ये अरे भाई साहब क्या ही तो बचे हैं हम। भाई यहाँ से आराम से उतारते हैं। तो भाई आज की वीडियो में भाई इतना बहुत होगा।